की। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि चांद आखिर बना कैसे। तो स्टार्ट करते हैं स्टोरी ऑफ द मून। तो दोस्तों ये कहानी है उस वक़्त की जब हमारा सोलर सिस्टम नया नया बना था। आज से 4.6 बिलियन साल पहले हमारी अर्थ पैदा हुई। ऐसा माना जाता है कि 4.6 बिलियन साल पहले स्पेस में मौजूद गैसेस और धूल ने हमारी अर्थ को बना दिया था, जो कि फिर सूरज के गिर्द घूमने लगी थी। उस टाइम अर्थ का साइज आज की अर्थ के साइज से काफी बड़ा था। और फिर यहाँ से शुरू होती है चांद के बनने की कहानी। दोस्तों साइंटिस्ट का ये मानना है कि आज से 4.5 बिलियन साल पहले प्लैनेट मार्स के जितना एक ऑब्जेक्ट अर्थ से टकरा गया था, जिसको साइंटिस्ट